केबीके की मशहूर डिश मोटे चावल, जिसको शोला भी कहा जाता है। आज आपके साथ इसकी ऑथेंटिक रेसिपी शेयर करूंगी जो कि बहुत ही ज़बरदस्त और मज़ेदार बना था। तो यहाँ पे मैंने लिया है 500 ग्राम गोश्त, एक मीडियम साइज़ का प्याज जाएगा, 2 टमाटर शामिल करेंगे, 5 से 6 जवे लहसुन के डालेंगे, 1 गिलास पानी डालेंगे, 1 चम्मच यहाँ पे नमक डाल के हम इसको प्रेशर कुकर लगा देंगे कम से कम 30 मिनट के लिए। जब गोश्त गल जाएगा तो बोटियाँ अलहदा कर देंगे और प्याज टमाटर अलहदा कर लेंगे। फिर इस यखनी में डालेंगे साबुत मूँग, शर्ट किया हुआ गोश्त डालेंगे, टमाटर और प्याज की प्यूरी डाल देंगे और कुछ स्पाइसेस जाएंगी जो रिटर्न इन द कैप्शन स्क्रीन पर आ रही हैं। फिर शामिल कर देंगे इसमें चावल और यहाँ पे चावलों के साथ डबल क्वांटिटी में पानी डालना है। 15 मिनट का हल्की आंच पर प्रेशर लगाएंगे और जब कुछ इस तरह के चावल और गोश्त की शक्ल इख्तियार हो जाएगी तो फिर इस पर लगाएंगे प्याज का तड़का। ये ज़बरदस्त किस्म का शोला तैयार है।